मघारा बाबा गेरिया हूँ जिस दलदल ने मैं, इसकी कोई जमानत होया करेगे जिसमें मिल जा तन्ने भी तेरी लिखी कहानियां की सजा। इसी कोई अदालत होया करेगे, वकालत होया करेगे इसी, जिसकी डिग्री लेकर मैं तेरे पे केस डाल दूं। जीतना है तेरी गैल मन ताकि मैं तेरी लिखी अगली कहानियां ने आके मैं बाढ़ दूं। साथ खड़े हैं ये मेरे कि साथ खड़े हैं मेरे ये सारे टूटे दिलाड़े, और सारे ने तेरे ते शिकायत है कि तो तेरी लिखत का रुख मोड़, ये तेरी कलम तोड़, सबकी यह हिदायत है। पूछना है आज मैंने तेरे तय, जय बैठे है दो पंछी किसी एक डाली पे, तने क्यों परेशानी हो जाए है। जय सोचे है तू तेरे भगता की, फिर क्यों तेरी लिखी है दूरी हर कहानी हो जा है, हर कहानी हो जा है। कदे कोई मेरी जिंदगी और मौत दोनों थी, पर ईब इंतकाम हो लिया। कदे लैन थी उसके आशिका की मरकटन हतर, पर मेरे सुधा सबका शमशान हो लिया। कि वाही थी जन्नत मेरी, वाही थी मन्नत मेरी, पर इब जिंदगी का सवा होनाड़ा है। मगा कर देना बाबा ईब भी के मैं, उसका फोन आया था, बोले कि ध्यान रखिए अपना, तेरे चांद गाई पे ब्याह होनाड़ा है, और तेरे चांद गाई पे ब्याह होनाड़ा है।